Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. और कैसे आप लोग, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। चलिए आज हम लोग डिस्कस करेंगे आरआरबी के ग्रुप डी के पेपर के बारे में जो 20 सितंबर को हुआ था, उसका एनालिसिस करेंगे, किस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे गए थे। चलिए इसमें हम लोगों ने पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट और तीसरी शिफ्ट जो अलग अलग जगहों पे जो प्रश्न हमें आप लोगों के माध्यम से प्राप्त हुए, उन्हीं प्रश्नों को हमने इसमें इंक्लूड किया है। ठीक, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है हमारे पेट, इनको आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा क्योंकि इनको आने वाले दिनों के एग्जाम में इनकी रिपीट होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। चलिए पहला प्रश्न है हमारे पेट में कौन सा एसिड होता है। कौन सा एसिड होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसे हम HCl कहते हैं। क्या कहते हैं? HCl कहते हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, जाइलेम का कार्य क्या होता है? जाइलेम का फंक्शन क्या है? यह पत्तियों को या पानी को, जो वाटर होता है, उन पानी को जड़ों से लेकर तना और पत्तियों तक पहुंचाना इसका कार्य होता है। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है प्लाज्मा। प्लाज्मा जो होता है हमारे ब्लड में, उसमें पानी की मात्रा कितनी होती है? 90 से 92% तक होती है। ठीक है। फिर देखिए ये इमरान से कुछ प्रश्न पूछ दिया गया। आप बायोलॉजी के जो हमारे वीडियो पड़े हुए हैं उनको आप लोग देख लीजिएगा। 8 से 10 वीडियो हैं, उनमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चनों को का कलेक्शन किया गया है। ठीक है। और आप लोग जिन लोगों का पेपर भी बचा हुआ है वो लोग क्या करेंगे? वो लोग करेंगे जो आरआरबी एएलपी का पेपर हुआ है उसके जो कुछ वीडियो पड़े हुए हैं वो जाके आप लोग देख लें। उससे कई प्रश्न रिपीट हुए हैं। ठीक है, तो उनसे आपको मदद मिल जाएगी। चलिए तो प्रश्न है, इमरान जो है वो अपना भोजन कहाँ से मिलता है? उसको अपना भोजन कहाँ से मिलता है? उसको भोजन मिलता है प्लेसेंटा से। कहाँ से मिलता है? प्लेसेंटा से। ठीक है। जो फ्लोएम होता है, देखिए यहाँ पे पूछा इमरान, अगले क्वेश्चन में पूछ दिया फ्लोएम के बारे में, फ्लोएम का फंक्शन पूछ दिया, फ्लोएम का कार्य पूछ दिया। तो फ्लोएम का क्या कार्य होता है? फ्लोएम का कार्य होता है कि भोजन को पहुंचाना, ठीक है, वितरित करना, डिस्ट्रीब्यूट करना। ठीक है। आवर्त सारणी में दाहिनी तरफ कौन से तत्व होते हैं? आवर्त सारणी में कुछ तत्व बाईं ओर होते हैं, कुछ मेडलीफ की जो आवर्त सारणी है कुछ बाईं ओर होते हैं। तो जो दाहिनी ओर होते हैं तत्व, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं अधातु। क्या कहते हैं? अधातु, नॉन मेटल। फिर प्रोटीन की खोज किसने की? प्रोटीन की खोज रेडस जानुअस मल्डर ने की। ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? हीटिंग पॉइंट कितना है टंगस्टन का? कितना होता है? 3422 डिग्री। अगले प्रश्न पे आते हैं, लिटमस कहाँ मिलता है? लिटमस जो है वो कहाँ मिलता है? लीजेंट में मिलता है। किसमें मिलता है? लीजेंट में मिलता है। कौन सी अधातु जो कौन सी अधातु है, नॉन मेटल है, जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? कौन सी अधातु पाई जाती है? ब्रोमीन पाई जाती है। ठीक है। जी का मान पूछ दिया। जी की वैल्यू क्या होती है? 9.8 होती है। ठीक है। एटम की जो एटम होता है उसकी खोज किसने की? डाल्टन ने की। विटामिन के, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, जिन्होंने वीडियो देखा होगा वो जाके देख सकते हैं। मैंने कहा था कि सारे विटामिन के आप लोग नाम लर्न कर लीजिएगा। देखिए उस पेपर में, जो पिछला पेपर था, उसमें विटामिन डी का नाम पूछा और यहाँ पे किसका नाम पूछ लिया? विटामिन के का नाम पूछ लिया। क्या होता है? फिलिक्योनॉन। ठीक है। आवर्त सारणी में जो देखिए जो मिडलीफ की आवर्त सारणी है उसमें कुछ वर्टिकल लाइंस हैं और कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं, कुछ क्षैतिज हैं, कुछ ऊर्ध्वाधर हैं। ठीक है। तो जो वर्टिकल लाइंस होती हैं उनको क्या कहते हैं? उनको क्या कहते हैं? ग्रुप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रुप्स कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अक्सर से एग्जाम में इसको देखा जाता है। पावर हाउस ऑफ सेल्स किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। मानव का टेम्परेचर कितना होता है? 120
80 होता है। कहीं कहीं आपको ये देखने को मिल जाएगा ऑप्शन में 80, 120, 120, 80, तो कुछ लोग इसको टिक कर देते हैं। इसको आप लोग मत टिक कीजिए क्योंकि ये गलत है। सही उत्तर क्या होगा? 120 और 80। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। काला ज्वार, काला ज्वार किसके द्वारा फैलाया जाता है? किसके द्वारा फैलाया जाता है? प्रोटोजोआ के द्वारा फैलाया जाता है। आवर्त सारणी में देखिए, आवर्त सारणी में एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और डी ब्लॉक, एफ ब्लॉक, ठीक है, होता है। तो जो एस ब्लॉक होता है, एस ब्लॉक में कितने एलिमेंट, कितने तत्व हैं? 14 तत्व हैं। आईपीएल से कई प्रश्न पूछे गए थे, आरआरबी एएलपी के पेपर में, और यहाँ पे भी आपको कल एक प्रश्न आईपीएल से पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा बार आईपीएल विजेता कौन था? तो उसका उत्तर था चेन्नई सुपर किंग। और आज पूछा है राशिद खान आईपीएल में किस टीम से खेलते हैं? राशिद खान जो है वो अफगानिस्तान के प्लेयर हैं और किससे खेलते हैं? एसआर सनराइज हैदराबाद से खेलते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल। मैंने पिछले वीडियो में भी कहा है, और जिनका पेपर बचा हुआ है वो लोग सारे स्टेट्स के गवर्नर और राज्यपाल अच्छे से लर्न कर लें, उनसे प्रश्न मिलने की संभावना है। यूपी के गवर्नर कौन है? राम नाईक। परमाणु जो मूवी आई थी उसके डायरेक्टर कौन थे? अभिषेक शर्मा। कौन थे? अभिषेक शर्मा। त्रिपुरा के गवर्नर सीपी सिंह सोलंकी। पैडमैन फिल्म किस पर आधारित थी? अरुणाचलम गुरुनाथन। ठीक है। गुजरात टूरिज्म, जो गुजरात का पर्यटन है, उसका ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। ठीक है। हंगरी की राजधानी क्या है? बुडापेस्ट। देखिए, यहाँ मैंने प्रश्न आज पूछा गया था, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन थे? नरेंद्र मोदी। ये प्रश्न भी आगे आ सकता है, तो इसीलिए मैं इसको आपको बता रहा हूँ। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। ठीक है। बहुत कम लोग जानते होंगे इसके डायरेक्टर के बारे में भी, तो डायरेक्टर के बारे में आप लोग जान लें। कौन है? दिनेश अरोड़ा। काला फिल्म के डायरेक्टर कौन थे? पा रंजीत। ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, ये प्रश्न ऑप्शन पे भी डिपेंड करता है कि ऑप्शन में क्या है। अगर ऑप्शन में राहुल गांधी नहीं है तब उत्तर आपका सोनिया गांधी होगा। अगर राहुल गांधी है तो हाल ही के दिनों में राहुल गांधी को INS भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। यूएस के राष्ट्रपति कौन है? डोनाल्ड ट्रंप, जानते होंगे आप लोग। अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप 2017 का विजेता कौन था? इंग्लैंड। कौन था? इंग्लैंड। पेटीएम के संस्थापक कौन है? विजय शेखर शर्मा। कौन है? विजय शेखर शर्मा। सड़क योजना के ब्रांड एम्बेसडर कौन? अक्षय कुमार। जो लोग मुझसे फेसबुक पे जुड़े हुए हैं, फेसबुक पे मैंने एक सारे ब्रांड एम्बेसडर का डाटा अवेलेबल कराया था, तो जो लोग जुड़े हैं उनके शायद एक भी प्रश्न ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड गलत नहीं हुए होंगे। ठीक है। सड़क योजना का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार। ठीक है। उसके बाद प्रश्न है उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? उत्तराखंड। कुछ लोगों ने इसका उत्तर जो है वो विराट कोहली टिक किया है, लेकिन विराट कोहली जो थे उत्तराखंड के पहले ब्रांड एम्बेसडर थे, मतलब कि इनसे पूर्व थे। 2 सितंबर 2018 को ब्रांड एम्बेसडर संजय दत्त को बनाया गया। ठीक है। कानून मंत्री कौन है? रविशंकर प्रसाद। कौन है? रविशंकर प्रसाद। चलिए आगे देखते हैं। सिंगापुर, जो सिंगापुर में महिला ओपन 2017 हुआ था, उसका खिताब किसने जीता? खिताब जीता सोएका तकाशी ने। किस देश की है? जापान की है। जो मतदाता दिवस होता है कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है। चलिए हम लोग कुछ मैथ्स के दो प्रश्न हमें मिले हैं, उनको देख लेते हैं। ठीक है। पहला प्रश्न है कि कोई धन है
मूलधन है 375 रुपये, ठीक है, 375 रुपये, 375 रुपये मूलधन है। उसके बाद में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 8% है और टाइम जो है वो 4 ईयर्स है। तो पूछा क्या है, मिश्र धन क्या होगा। बहुत आसान है, तो बचपन से एक फार्मूला पढ़ते चले आ रहे हैं, उसी फार्मूले को यूज कर लेते हैं। कैसे, PRT/100 से प्रिंसिपल क्या है 375, रेट ऑफ इंटरेस्ट 8%, टाइम 4/100, ठीक है। तो इसको कट कर दीजिए, 4 × 9 4, यह हो गया 25, 25 × 9 25, उसके बाद बचेगा 12 और हो जाएगा 125, 25 × 5 125। तो कितना आ गया 15 × 120 रुपये ब्याज हो गया। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है मिश्र धन, ठीक है। तो मिश्र धन निकालने क्या करना पड़ेगा, इसमें मूलधन को जोड़ दें, हम मूलधन को जोड़ देंगे तो आ जाएगा 594। तो कितना हो जाएगा 495 रुपये। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है 306, 204, 136 का HCF क्या होगा। तो इसको ऐसे कर सकते हैं, 136 से तो भाग करिए आप, 204 को जब कट जाए तो उसके बाद में फिर उसको 306 से भाग करिए। लेकिन एक इसका दूसरा अप्रोच मैं आपको बताता हूँ, शॉर्टेस्ट अप्रोच, ठीक है, जिसको कह सकते हैं शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। उस शॉर्ट ट्रिक को हम देखते हैं, क्या है शॉर्ट ट्रिक। सबसे पहले लिख लीजिए 306, 204 और 136, ठीक है। देखिए ये सम है, जब सम होगा, ये सम संख्याएं हैं, ये 2 से डिविजिबल है, 2 से भाज्य हैं, तो 2 लिख लिया। उसके बाद में क्या किया, हमने इसका हाफ कर दिया, 204 का हाफ कर दिया, कितना आया 2 × 9 2, 2 0 0 2 102, फिर हाफ कर दिया, 2 5 10 और 51। अब तो ये डिविजिबल नहीं है 2 से, और इससे को प्राइम नंबर क्या हो जाएंगे 17 और 3। बड़ा वाला कौन है 17, 17 को गुणा कर दिए 2 से, 2 × 17, कितना आ जाएगा, आ गया 34। तो HCF कितना हो गया 34। आंसर हो गया। ये तो हम लोगों ने एनालिसिस किया RRB के पेपर के बारे में। थोड़ा सा गला खराब है, आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। RRB के पेपर के बारे में जो 20 सितंबर को हुआ है, और आप लोग प्रश्न जो RRB के हैं वो हमें टेलीग्राम पे भेज दिया करें या व्हाट्सएप पे भेज दिया करें, जिससे क्या होगा कि प्रश्नों का कलेक्शन जितना अधिक हो जाएगा उतना हेल्पफुल रहेगा आपके लिए भी, ठीक है। तो और वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, कोई क्वारी होती है तो कमेंट करें, और आप लोग हमारे पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।